कुछ ठीक नहीं है मेरी, और गला भी ख़राब हुआ है। तो बात यह है कि उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी खैरियत से होंगे और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो दोस्तों प्लीज़ यार प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अल्लाह हाफिज़।